आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। इस वीडियो में हम DRDO सेप्टेम्बर 10 की टाइपिंग पर डिटेल में डिस्कशन करेंगे। आपको पैसेज कैसे टाइप करना है, एरर कितनी अलाउड है, आपकी फाइनल स्पीड कैसे निकाली जाएगी, इन्हीं सब बातों पर डिस्कशन करेंगे। तो DRDO ने टाइपिंग इंस्ट्रक्शन रिलीज कर दिया है और जैसा एक्सपेक्टेड था कंप्यूटर पर ही टाइपिंग होगी। इस बार भी आपको अलग से कोई पेपर नहीं मिलेगा, स्क्रीन पर लिखा हुआ आएगा, सेम उसी को टाइप करना होगा। अब देखिए, जब आप टाइपिंग शुरू करेंगे तो मान लीजिए आप टाइपिंग करते करते पैसेज को खत्म कर दिए, तो खत्म करने के बाद अब आपको रुकना नहीं है। एसएससी की टाइपिंग में क्या होता है कि जैसे ही आपका पैसेज खत्म होता है, टाइम के अंदर आप बैठे रहेंगे, जो दिक्कतें होंगी उसको सुधारेंगे। लेकिन डीआरडीओ में क्या है, आपको रुकना नहीं है। आपको पैसेज खत्म होने के बाद फिर शुरू से लेके आगे टाइप करते हुए चले जाना है दोबारा से। एरर आपकी 10% अलाउड है। 10% किसका? 10% आप जितना वर्ड टाइप करते हैं उस कंटेंट का। मान लीजिए इन्होंने जो एग्जांपल लिया है पहले उससे समझते हैं। अगर 300 मान लीजिए 1600 की स्ट्रोक्स आपने टाइप कर दिया है, तो 1600 का मतलब हो गया 5 से आप डिवाइड करेंगे तो 320 वर्ड आया। 320 वर्ड क्या है, आपने टाइप किया। अब इसमें कुछ गलतियां भी करेंगे, जो फुल मिस्टेक करेंगे। फुल मिस्टेक में वर्ड में जितने करेक्टर्स होते हैं सारे गलत माने जाते हैं। आपने मान लीजिए 14-15 वर्ड गलत किया और वो क्या करेंगे, वो सारे की स्ट्रोक्स गिन लेंगे। 14 वर्ड है एग्जाम्पल के तौर पे, मान लीजिए कुछ वर्ड बड़े हैं तो गिनते हुए 110 की स्ट्रोक अगर आ गया तो वो सारे 110 की स्ट्रोक गलत रहेंगे। किसी में कोई 7 की स्ट्रोक का वर्ड है, कोई 10 का है, कोई 5 का है, सब में अगर गलती हुई है तो सबको ये की स्ट्रोक्स गिन लेंगे। उसके बाद क्या, उसके बाद उसको ऐसे ही रख लेंगे। इसके बाद हाफ मिस्टेक भी आप कुछ करेंगे, कहीं पे स्पेसिंग छूट जाएगी बाई चांस, कहीं कोई कामा के बजाय फुल स्टॉप हो गया। तो अगर आप जैसे 4 गलती करते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं कि उसमें 4 में 5 के एवरेज से 20 की स्ट्रोक्स थे, तो 20 नहीं आपके गलत माने जाएंगे, 20 में 2 से डिवाइड कर देंगे, 10 की स्ट्रोक्स ही गलत माने जाएंगे। हाफ मिस्टेक्स का आधा। फुल मिस्टेक में आपके कितने की स्ट्रोक्स हुए थे? 110। इसमें कितने हो गए? 20 का आधा 10, टोटल कितने हो गए? 120। 120 की स्ट्रोक्स की आपकी गलती मानी जाएगी और इसमें 5 से भाग दे देंगे तो 24 आ गया वर्ड। यही आपका टोटल मिस्टेक होगा। 24 वर्ड की गलती, आप 24 वर्ड का मिस्टेक आपका फाइनल होगा। इन्होंने जो एग्जांपल लिया है 1600 का, उसमें 320 वर्ड आपने टाइप कर दिया। अब बता रहे हैं कि अगर आप 35 गलती करते हैं तो 320 वर्ड में तो पहले 10% आपको माफ कर दी जाएगी। 10% 10 से डिवाइड करेंगे 32 आएगा। 32 वर्ड आपका माफ है। 320 वर्ड में आप अगर 10 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? 32 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड थी, ठीक। और 32 वर्ड आपको माफ हो गया, बचा कितना? 3 वर्ड। अब 3 वर्ड में ये नहीं है कि 3 वर्ड ही गलत माना जाएगा, वो 3 आपने जरूरत से ज्यादा गलती कर दी है, बियॉन्ड 10%। अब 10 गुना आपको नुकसान उठाना पड़ेगा, मतलब 3 वर्ड के बजाय 30 वर्ड गलत मानेंगे। अगर वर्ड पर मिनट में निकालेंगे तो 30 वर्ड में 10 से भाग देंगे, 3 वर्ड पर मिनट, आपकी स्पीड काट ली जाएगी। एक तो वैसे ही 32 थी, उसमें से भी 3 निकल गई, आपकी फाइनल स्पीड 29। आप पास नहीं है। एक और एग्जांपल लेते हैं, ये तो फेल वाला इन्होंने दिया है, एक पास वाला भी ले देते हैं। कोई अगर 400 की स्ट्रोक 400 वर्ड टाइप करता है, मान लीजिए उसने टाइप किया, पैसेज खत्म करके रीटाइप चालू किया, फिर टाइम खत्म हो गया, उसका जो फाइनल सबमिट हुआ 2000 की स्ट्रोक का हुआ। तो 2000 का मतलब क्या है? 5 से डिवाइड कर दिए 400, 400 आपके वर्ड हो गए। 400 वर्ड आपने टाइप किया, इसमें अगर आपने टोटल फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक सब मिला के 35 गलती की है,
तो क्या होगा, 10% तो इग्नोर कर दी गई है, तो मतलब 35 तो माफ है, नो प्रॉब्लम, आपकी स्पीड वही रहेगी, आप पास हैं। लेकिन अगर आपने 40 इसी में गलती कर दी होती तब भी 40 इग्नोर, आप पास हैं। अगर 50 की होती तो क्या होता, आपकी स्पीड भले 40 है, आपने 50 कर दी तो 40, 400 वर्ड है तो 40 मिस्टेक, उसका 10%, 40 मिस्टेक्स तो अलाउड है। लेकिन आपने गलती कितनी कर दी है, 50 गलती कर दी है। अब 50 गलती का क्या होगा, 40 इग्नोर कर दिए, बचा 10 वर्ड आपने ज्यादा गलती की है, 10 वर्ड पर मिनट उड़ जाएगा। 60 में समझिए, जितना आप उसके बाद गलती करेंगे 10% के, उतना वर्ड पर मिनट उड़ जाएगा। आपने 40 के बजाय 50 गलती करी तो आपका 10 जो वर्ड पर मिनट उड़ गया। आपकी स्पीड कितनी हो गई, 40 स्पीड थी 30 हो गई। तो केवल आपको स्पीड पर ही नहीं ध्यान देना है, आपको एक्यूरेसी भी मेंटेन करके चलनी है। और अभी जितना दिन बचा हुआ है आप उसमें प्रैक्टिस टाइम अपना बढ़ा दीजिए और टाइपिंग की प्रैक्टिस करिए, क्योंकि अगर टाइपिंग में फेल हो गए तो फिर कोई फायदा नहीं है। और टाइपिंग के लिए हम क्या करेंगे, कल से आपको टेलीग्राम पर पैसेज 2 या 3 टेस्ट डेली देंगे, और टेस्ट भी जो बनाएंगे वो उसी पैटर्न पे बनाएंगे जो आपके एग्जाम में होगा। आपको एक पैसेज मिलेगा, हाँ उसकी स्पीड वगैरह ठीक से काउंट हो जाए, इस वजह से हम खुद ही पैसेज खत्म करने के बाद दोबारा पैसेज रिस्टार्ट करके नीचे डाल देंगे, जैसा आपका एग्जाम में करना है। एग्जाम में तो आपका पैसेज खत्म होगा, फिर आपको दोबारा खुद ही देख के ऊपर टाइप करना होगा स्टार्टिंग से। लेकिन हम टेस्ट में क्या करेंगे सुविधा के लिए, क्योंकि सॉफ्टवेयर्स में वो दोबारा टाइप करेंगे तो उसको गलत मानेगा, तो हम खुद ही जब पैसेज पूरा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद शुरू से स्टार्ट करके रखे रहेंगे उसी के नीचे। तो आप उस पर प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस जितना भी दिन बचा हुआ है उसमें आप प्रैक्टिस टाइम बढ़ा दीजिए। अगर स्पीड कम है, अब भी कितनी भी स्पीड पाई जा सकती है। अगर किसी के पास 15 दिन है तो मान के चलिए, अगर वो अंडर 20 भी होगा, खूब मेहनत करेगा, तब भी वो 40 तक जा सकता है। तो अभी आपकी कितनी भी स्पीड रही हो उस पर ध्यान ना दीजिए, आपके जितने दिन बचे हुए हैं उसमें आप जो है अपनी प्रैक्टिस टाइम बढ़ाकर टाइप करिए। इसके अलावा जो भी गलती होगी आप टेलीग्राम पर मैसेज करिए, आपको तुरंत रिप्लाई किया जाएगा और पूरी सपोर्ट की जाएगी। तो कल से टेस्ट भी DRDO के लिए मिलना स्टार्ट हो जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। जो लोग जुड़े नहीं हैं वो जुड़ जाएं, क्योंकि हमारा पूरा ध्यान होता है टाइपिंग पर ही। और अभी DRDO की खत्म होगी, फिर CGL का स्टार्ट हो जाएगा, CGL की भी लगातार टाइपिंग चलेगी, टाइपिंग टेस्ट मिलेगा आपको फ्री में। इसके पहले CHSL का पूरा टेस्ट मिला है पिछले 2-3 महीने से फ्री में, तो ऐसे ही चलता रहेगा। कोई भी दिक्कत हो टाइपिंग में आप टेलीग्राम से जुड़िए, मैसेज करिए, आपको रिप्लाई किया जाएगा। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में, और आप सभी लोग मेहनत करते रहिए। जय हिंद।